स्पंजिया टोस्टा एक ऐसी होम्योपैथिक मेडिसिन होती है जिसका उपयोग रेस्पिरेटरी की समस्याओं में सबसे ज़्यादा उपयोग में लाया जाता है। इस मेडिसिन के उपयोग से पहले देखा जाता है कि किसी पर्सन को अगर सूखी खांसी होती है और गले में खराशें महसूस होती हों, गले में दर्द रहता हो और गड़गड़ाहट जैसी अगर कंडीशंस बनती है, वहाँ पर स्पंजिया टोस्टा मेडिसिन का उपयोग में लाया जाता है। इस मेडिसिन के उपयोग से इस तरह की जो सिम्टम्स दिखाई देते हैं वो जल्द ही रिलीफ होना शुरू हो जाता है। धन्यवाद।